हेलो फ्रेंड्स, क्या आप भी परेशान होते हो गले के दर्द से? गले में दर्द कई कारणों से हो सकता है, जैसे नंबर 1 वायरल या बैक्टीरियल संक्रमण। ज़्यादातर गले में दर्द सर्दी, जुकाम, फ्लू या टॉन्सिलाइटिस की वजह से होती है। नंबर 2 एलर्जी, धूल, धुआं, पराग या पोल्यूशन। किसी और एलर्जी के कारण भी गले में जलन और दर्द हो सकता है। नंबर 3 एसिडिटी। अगर पेट का एसिड गले तक आ जाता है तो इससे गले में जलन और दर्द हो सकता है। नंबर 4 ज़्यादा बोलना या चिल्लाना। ज़ोर से बोलने या लगातार बात करने से गले में तनाव आ सकता है। नंबर 5 सूखा वातावरण। ठंडी या शुष्क हवा में गले में सूखापन और जलन हो सकता है। गले के दर्द से राहत के उपाय: गुनगुने पानी से गरारा करें, थोड़ा सा नमक डालकर। शहद और अदरक वाली चाय पिए। गर्म पानी का सेवन करें और ठंडी चीज़ों से बचें। स्टीम लें, खासकर अगर गले में सूखापन हो। ज़रूरत पड़ने पर डॉक्टर से परामर्श लें, खासकर अगर दर्द 4-5 दिन से ज़्यादा बना रहे या बुखार के साथ हो। गले के दर्द में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए? खाने योग्य चीज़ें क्या खाना चाहिए हमें? नंबर 1 गरम और हल्का भोजन। गरम सूप, टमाटर, जो नॉन-वेज वाले हैं चिकन सूप, वेज वाले वेजिटेबल सूप, दलिया, खिचड़ी, हल्का दाल, चावल, ओट्स और मुलायम उबाला हुआ खाना। नंबर 2 गुनगुने पेय पदार्थ। हर्बल चाय, अदरक, तुलसी, शहद, हल्दी वाली चाय। गुनगुना पानी, शहद और नींबू वाला गर्म पानी। नंबर 3 फ्रूट्स और विटामिन सी युक्त चीज़ें। संतरा, मौसमी, हल्के गुनगुने रूप में लें, डायरेक्ट फ्रिज से ना लें। सेब, केला, पपीता, नरम और आसान से खाने वाले फल। नारियल पानी जैसे। नंबर 4 हल्दी और एंटीबैक्टीरियल चीज़ें। हल्दी वाला दूध, शहद और अदरक, लहसुन और तुलसी का सेवन। बचने योग्य चीज़ें क्या नहीं खाना चाहिए? नंबर 1 ठंडी और तली भुनी चीज़ें। आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स, ठंडा पानी, ज़्यादा तला भुना खाना, समोसा, पकोड़े, चिप्स ये सब ना खाएं। नंबर 2 मसालेदार और ज़्यादा खट्टा खाना। बहुत तीखा, मिर्च मसाले वाला खाना, खट्टे अचार और अधिक खट्टी चीज़ें ना खाएं। नंबर 3 हार्ड और सूखा खाना। ब्रेड, टोस्ट, सूखा चना या मूंगफली, सख्त बिस्किट या कुरकुरी चीज़ें जो गले को परेशान कर सकती है। नंबर 4 कैफीन और शराब। ज़्यादा चाय, कॉफ़ी और शराब से बचें, क्योंकि ये गले को और ज़्यादा ड्राई कर सकते हैं। अगर गले में बहुत दर्द है तो ज़्यादा गर्म या ठंडा खाने पीने से बचें और हल्का गर्म और गुनगुना भोजन लें। रेस्ट और हाइड्रेशन सबसे ज़रूरी है। आज की वीडियो इतनी ही थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।